नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के अंदर। आज हम आपको सीएनसी डिज़ाइन के अंदर जो कि पार्किंग एरियाज़ के लिए आप ये डिज़ाइन डाल सकते हैं। ये एक तरह का ग्रेनाइट है। इसको सीएनसी मशीन के द्वारा डिज़ाइन दी गई है, जो कि स्ट्रेट पैटर्न के अंदर, ब्लॉक पैटर्न के अंदर, स्क्वायर, रेक्टेंगल और डायमंड शेप के अंदर ये एक मशीन के द्वारा कट किया गया है। और इसको फिर आप पार्किंग में डालेंगे तो इसका एक एलिगेंट और यूनिक लुक आपको निकल के आएगा। तो ये ग्रेनाइट है, सीएनसी ग्रेनाइट। थैंक यू दोस्तों।